दोस्तों, कैसे हो आप लोग। उम्मीद करता हूँ आप लोग अच्छे होंगे। सो दोस्तों, आप लोगों को सभी लोगों को हैप्पी होली और होली की हार्दिक शुभकामनाएं। दोस्तों, आज होली स्पेशल साउंड टेस्टिंग होने वाली है। तो चलिए आप हम आउटडोर टेस्टिंग करने वाले हैं 12 इंच का टॉप। और दोस्तों, हमने एम्पलीफायर भी मॉडिफाई किया न्यू वर्जन में। ठीक है दोस्तों, तो आप लोग उसको कमेंट में जरूर बताना दोस्तों, आप लोग एम्पलीफायर और टॉप कैसा लगा। तो दोस्तों, आउटडोर टेस्टिंग होने वाली तो काफ़ी मस्त होने वाले। ठीक है, तो वीडियो को लास्ट तक जरूर देखना दोस्तों, और कमेंट में जरूर बताना दोस्तों उसकी आवाज़ और बेस कैसा आ रहा है। ठीक है, और हेडफोन जरूर लगाना दोस्तों, ताकि आपको बेस और आवाज़ का अच्छे से पता चले। ठीक है, तो दोस्तों मेरे साथ आप लोगों को साउंड टेस्टिंग दिखाते हैं डायरेक्ट। विकास आप लोगों को टेस्टिंग कैसी लगी कमेंट में जरूर बताना दोस्तों। मुझे आशा होगी कि आप लोगों को काफ़ी अच्छी टेस्टिंग लगी होगी। और दोस्तों, इसका आवाज़ आउटडोर टेस्टिंग कैसा लगा आप लोगों को, ठीक है, ये बताना जरूर दोस्तों। और इसका बेस कैसा आ रहा था ये भी मस्त बताना। और दोस्तों, हमने एम्पलीफायर अपना बनाया है, ठीक है, तो आप लोगों को उसका लुक कैसा लगा कमेंट में जरूर बताना दोस्तों। और अगर आप लोग कमेंट करेंगे तो उसके बारे में आगे वीडियो बनाऊंगा, ठीक है। तो दोस्तों, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।